अली भी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्लिप देवबंद और अहल हदीस का मातम इंतहाई जानदार वीडियो है उस वीडियो में लाल रुमाल वाले मौलाना का जो बयान डाला गया है उसके जवाब में उनका एक नया क्लिप आया है जिसमें उन्होंने मान लिया है कि उन्होंने अलैहिस्सलाम को बला ही कहा था ना अली खुदा है ना खुदा से जुदा है फिर क्या बला है ना अली खुदा है ना खुदा से जुदा है फिर क्या बला है लेकिन उसकी तावील ये की के बला मतलब चीज होता है ना कि यह कोई गुस्ताखी है, है? की तोहीन नहीं। आ, जी आप जो मर्जी करें वो गुस्ताखी नहीं कोई और करे तो गुस्ताखी है ठीक है ना जी हमने वीडियो में कहा अमीरे शाम

और तुझे डाल के के छोड़ेंगे। आप तो तो हमारी ये भी तवील मानने के लिए तैयार नहीं हुए। अपना तो आपका हाल ये है। हम शाम इसलिए कहते हैं कि वो जो इस्लामी तीन में फैली थी, जिसमें खलीफ़ा राशिद उनके सूबे का एक गवर्नर था जिसको मौला अली ने ने मुस्तफ़ी होने से इनकार करके खलीफा राशिद के खिलाफ बगावत कर दी जिसकी प्रोडिक्शन बुखारी और मुस्लिम में मौजूद थी सही बुखारी टू एट वन टू अम्बार को एक बागी जमात कत्ल करेगी अम्बार उनको अल्लाह की तरफ और जन्नत की तरफ बुला रहा होगा और वह जमात की तरफ बुलाने वाली जमात होगी दोजख और बगावत की तरफ बुलाने वाली जमात जिस जमात को कहा नबील इस्लाम ने मौला नहीं नबी नबीलाम ने और मौला अली के साथ नबील इस्लाम खड़े हुए ठीक है तो हम अमीर शाम इसे कहते हैं वो शाम के गवर्नर थे बाद में जिस तरह हो तो आपको पता है तो ये कहते हैं नहीं नहीं, नहीं, नहीं। और इधर देखे अपने सवाल किया फिर क्या चीज है? है उर्दू लिंग्विस्टिक हमें नहीं आती क्या आपको नहीं आती मुझे बताएं बचपन में आपने सुना है लालच बुरी बला है ये सुना ना कभी आपने ये सुना है कि माँ बाप के साथ हुसने सुलू करना अच्छी बला है नहीं सच बोलना अच्छी बला है नहीं, नहीं सुना क्यों क्योंकि बला हैटोरियस वर्ड है ये वर्ड है ये नेगेटिव चीज के लिए आता है लालच बुरी बला है और ये तो इसकी मेहरबानी है कि इसने मान लिया है इनके जो मुगल है ना लाल रुमाल वालों के उन्होंने कहा जी वो बुला नहीं उन्होंने कहा वो क्या वो शेर पड़ा था उन्होंने कि कि तू कहता है कि अली ना खुदा है ना खुदा से जुदा है तो इसने आगे से खुद जोड़ा फिर दस अली बुला है ना अली खुदा है ना खुदा से जुदा है फिर फिर क्या क्या बला बला है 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 ना ना अली खुदा है, ना खुदा से जुदा यानी आप हजरत अली को ही नहीं कर रहे वाले ने तो मैंने इस पर गिरफ्त की थी कि यार तुम ये क्यों जुमला आगे से बोल रहे हो तुम यह बोलो कि बताओ कि तुम अगर अली को खुदा भी नहीं मांग रहे खुदा से जुदा भी नहीं मांग रहे तो बताओ फिर अली के बारे में क्या अकीदा रखते हो बुला को क्यों बुला कह रहे हो और बुला तो उस मनूस को कह जिसने ये शिरकिया जुमला बोला है ठीक है के उल्टा तू जुमला सुन के खुद ही बनूस बन गया कि तेरे ऊपर भी नुसत पड़ गई तुझे हदीस नहीं याद है सही मुस्लिम की कि अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन अली से बुक्स नहीं रखेगा मगर मुनाफिक क्या तू कभी ये जुमला हजरत अबू बकर उमर उस्मान के बारे में बोलने की जरूरत करेगा अपनी पब्लिक में कभी तो बुक्स तेरा अली के ऊपर तो उसके एक मुकलत ने नीचे लिखा कि वो आपको इंजीनियर साहब को समझ नहीं आया उन्होंने कहा कि वो ये असल में कहना चाह रहे हैं कि अली ना खुदा है ना खुदा से जुदा है ये कोई रावदी कह रहा था उसके जवाब में वो कह रहे हैं तो दस फिर अली कौन सी अली भला क्या है क्या भला है क्या चीज देखो पंजाबी में बला इस्तेमाल होता है बला तो टिपिकल कराची की उर्दू के शस्ता लोग बोलते हैं जो इस लाल रुमाल वाले ने जिंदगी में नहीं बोली क्योंकि ये तो पंजाबी है ये बोलना भी चाहे ना इसको दोबारा भी कहना रहे ये यह रिकॉर्ड करा दे कैद के शुक्र ऐसा नहीं यह मान लिया मैंने बला ही बोला था तो यह जो जुर्म उन्होंने किया था मान लिया और फिर यह जो तवील की बातल की इसकी बजाय सिम्पल कह दो कि यार मुझसे स्लिप ऑफ टंग होगी और ये इनका स्लिप ऑफ टंग मैं इस इस बंदे का कुफरिया स्लिप ऑफ टंग आपको बताता हूँ इसने गलूफ के ऊपर लेक्चर रिकॉर्ड कराया उसमें ये जोश में आया ना इब्रतािया का भी यही मसला था ना जब वो तो के जोश में आता था ना तो वो अम्बिया की भी तोहन कर जाता तोहहीद बयान करें तोहन तो ना बयान करें इसका भी यही मसला है इसने एक लेक्चर में कह दिया कि वह सूर्य माहा की याद नंबर सेवनटीन है ना कि अगर अल्लाह इरादा करे ईसा को उसकी माँ को और ज़मीन में जितने लोग हैं इनको मौत दे दें तो अल्लाह कोई क्या बिगाड़ लेगा यानी अल्लाह तला बताना चाह रहा है ईसाइयों जिसको मौत है वो खुदा नहीं हो सकता और मैं खुदा हूं खुदाऊं तो मुझे मौत नहीं आएगी ये अल्लाह बताना चाह रहा है तो माईदा आयत नंबर में अच्छा अब उसने ना कहा कि कुरान में लिखा है सूरह माईदा तो उसने कहने नहीं दिखा वो तो आयतें भी इतनी पढ़ते हैं ना कहता है कुरान में लिखा हुआ अल्ला है अल्लाह तला फरमाता है कि मैं चाहूं ईसा और उसकी मां को दोजग में फेंक दो और वो मालिक तो वो है जो कहता है अगर मैं ईसा को उसकी माँ मरियम को वमन फिल अर्द और जमीन और में अ है सबको उठाकर जहन्नम में डाल दू मुझसे कोई पूछ नहीं सकता पस्तुफर। पस्तुफर। ये तो कलमाते कोफर है अगर कोई यह कहना कि अल्लाह चाहे तो फिर को जन्नत में और मूसा को दोजक में फेंक सकता है और यह चीज अल्लाह की कुदरत में दाखिल है वो भी काफिर है क्यों अल्लाह ताला की कुदरत में कोई नटोरियस चीज आप नहीं दाखिल करेंगे ला तब्दील अली कलिमा अल्लाह के कलिमात नहीं बदलते अल्लाह ने जब कहा ना कि मुशरिक में जन्नत हराम है आप मुशरिक नहीं जन्नत में जाएगा फिर उन कभी जन्नत में नहीं जाएगा और मवाहिद के ऊपर दोजक हराम है और वह पैगंबर भी हो वह कभी भी दोजक में नहीं जाएगा जन्नत में ही जाएगा क्योंकि यह अल्लाह के ऊपर झूठ आ जाएगा ना जो खुदा है वह झूठ नहीं बोलता और जो झूठ बोलता है वह दोड़ार। दोड़ार। इसे महाल कहा जाता है फ़िक की टर्म में थोड़ी फिका भी सीख लो ना फिका फिना जरूर नफरत रखो लेकिन फ़िक को तो सीखो ना वो भी नफरत रखें जो दलायल के साथ है मुतल नफरत किसी से भी ना रखें बुखारी मुस्लिम की हदीस से अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की फ़िक अता फरमा देता है अल्लाह अता फरमाता है यानी इलम दीन और मैं तो सिर्फ तकसीम करता हूँ ठीक हो गया तो ये उसने बिल्कुल बातिल तवील की है उसको चाहिए फ़ौर से पहले इधर उधर की बजाय ना फ़ौर तौबा कर ले यार गलती हो गई है मैंने अगर ये जुमला बोल दिया तो गलत बोला है सही और फिर इनकी वजह से ही फिर यानी लोग इनको नास्वी कहते हैं ना सही ना। फिर कह रहे होते हैं ना ठीक हो